Hello dear student, last we discussed about class 11th biology chapter number 4 animal kingdom. Last we are discussing about phylum Chordata, their division and their classes. In today's class we are discussing about the another one, that is amphibians. Now today's class we are discussing about amphibians. If we talk about the amphibians, that means the animal which live land as well as on the earth. Okay, मतलब amphibian जिसको कहा जाता है, जो कहाँ पे रहते हैं, land पे भी रहते हैं और earth के ऊपर भी देखने को मिलते हैं. तो हम आज की क्लास में किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, amphibia के बारे में पढ़ने वाले हैं. That means vertebrate with dual life. The vertebrate with dual life. Dual life, that means they leave land as well as water. Okay, for example frogs and all are come in this category. So if we talk about the amphibian, were the first vertebrate to invade land, but they have not fully adapted terrestrial life. They and their egg has no protected coat to check evaporate water loss. Therefore, they inhabit dumped place and breed into the water. The dual mode life is expressed in the name amphibians. Amphibians, amphi means two. Okay, two bians means life. That means they bear two life. Life phases, if we talk about the life phases, so the amphibian have two life, the larval state, that is tadpole state, is fish like live in the water, and the other one is adult state, that is terrestrial, move about with the limbs and respiration with the lungs and skin. If we talk about the characters of this class, that means amphibia, body form, their body vary in the form. It may be long, narrow, short, broader, depressed and cylindrical. That means if we talk about the body form, their body is short, narrow. Okay, short, narrow, other than that broader and cylindrical, and divided into head, neck and front. The next one is appendages. The pair of there is a two pair of appendages are saw in it, each with the 4 to 5 few digitals, hind limbs larger than the fore limbs. Okay, there is a two hind limbs and four limbs, there are the appendages. Skin is smooth. Okay, generally we talk about the skin. The skin is smooth. Okay, their skin is smooth, moist, and rich in the multicellular mucus and poisonous gland. It will be well vascular and is the respiration in the most of the species. That means they respire with the help of their skin. If we talk about the next one, that is endoskeleton. The endoskeleton is large bony skull and flat digestive tract. The mouth is large and armed with the teeth in the upper and or both the jaws. The teeth are acrodont. Vomiting teeth may also occur. Amphibian like frog and toads are first vertebrate to have a true tongue. The true tongue has muscular and protrusibles. That means the tongue is non-muscular and non-protrusible. The tongue is soft, mucus coated and attached to the front end of the frog and toads. Respiratory, if we talk about the respiratory system, respiration takes place by the lungs and gills, and special bronchopharynx cavity also present, and its skin also help in the respiration. If we talk about the circulatory system, the heart is three chambered. Okay, heart is three chambered.
हर्टीज सॉ इन एम्फीबियन, ठीक है, मतलब स्पीच चैम्बर हर्ट जो होता है वो देखने को मिलता है इनके अंदर। डेट मीन दो ऑरिकल होते हैं और एक क्या होता है इसके अंदर, वेंट्रिकल हार्ट देखने को मिलता है। क्रैनियल नर्व्स की अगर हम बात करते हैं, क्रैनियल नर्व इन अ पेयर, सेंस ऑर्गन ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर आर प्रेजेंट, एक्सक्रीटरी सिस्टम किडनी आर ऑस्टियोनेफेरिया एक्सेट्रा आर द एक्सक्रीटरी सिस्टम, रिप्रोडक्टिव सिस्टम द गोनेडोडक्ट लेड इन टू द कॉलॉन्स एंड मेल लेग पॉपुलेटरी ऑर्गन, टेम्परेचर द बॉडी टेम्परेचर पोलिकोथर्मिक, दैट मीन्स दे आर कोल्ड ब्लडेड, देयर टेम्परेचर विल बी चेंज अकॉर्डिंग टू देयर एक्सटर्नल एटमोस्फियर। अप्रोक्स 4,000 स्पीशीज ऑफ एम्फीबियन आर प्रेजेंट ऑन अर्थ, हाउ मेनी 4,000 स्पीशीज आर प्रेजेंट ऑन द अर्थ ऑफ एम्फीबियंस। जनरली एज ऑफ एम्फीबियन इज कैरेनोफेरियस पीरियड इज रिगार्डेड द एज ऑफ एम्फीबियन, मतलब दैट मीन कार्बेनोफेरस पीरियड जो था उस समय एम्फीबियन को अर्थ के ऊपर देखा गया था। एडवांसमेंट की अगर हम बात करते हैं तो फिश से एडवांस होते हैं, लैंड के ऊपर होते हैं, टीयर ग्लैंड जो होती है वो प्रोटेक्टिव आई देखने को मिलती है, जब मिडिल ईयर जो होता है ट्रांसमिटेड एरियल साउंड वेव्स टू द इंटरनल ईयर, ट्रू ट्रंक टू कैप्चर फूड, ट्रू ट्रंक देखने को मिलती है जिसके हेल्प से ये क्या करते हैं अपने फूड को कैप्चर करते हैं, इंटरनल नेरीज और लंग्स जो होता है वो एयर ब्रीथिंग में हेल्प करते हैं। इसके अलावा टू ऑरिकल और ये सारे जो स्पेशल टाइप के लैंड एज वेल एज वाटर एडेप्टेशन जो होते हैं वो इनके अंदर देखने को मिलते हैं। क्लासिफिकेशन की अगर बात करते हैं हम एम्फीबियंस के, तो इनको थ्री सब क्लासेस के अंदर क्लासिफाइड कर रखा है, दैट इज व्हाट वी टॉक अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ एम्फीबियन, इट्स क्लासिफाइड इनटू थ्री क्लासेस, ओके, थ्री सब क्लासेस, ओके। द फर्स्ट वन इज एपोडो, द सेकेंड टॉक अबाउट द सेकेंड वन, द सेकेंड वन इज यूरोडेला, द थर्ड वन इज ओनोरा, ओके। टोपोडो दैट मीन्स दे ऑल्सो टोपोडो द बॉडी इज लॉन्ग सिलेंड्रिकल एंड वॉर्म लाइक विदाउट लेम एंड टेल विद द माइन्यूट डर्मल स्किन, ओके। हु इज द मेंबर ऑफ दिस फैमिली, इट्साइटोप्सी इज द मेंबर ऑफ दिस क्लास, ओके। नाउ द सेकेंड वन वी टॉक अबाउट द सेकेंड क्लास दैट इज यूरोडेला द बॉडी इज लॉन्ग नेरो कंपेरिजिंग हेड ट्रंक एंड टेल, दैट मीन द बॉडी इज डिवाइडेड इनटू हेड ट्रंक एंड टेल, दे डू नॉट हैव अ स्पेशल टाइप ऑफ स्केल्स आर प्रेजेंट ऑन इट। इफ यू टॉक अबाउट हु इज द मेंबर ऑफ दिस फैमिली, सो द मेंबर ऑफ दिस फैमिली इज फ्रॉग, स्लेमेंडर एक्सेट्रा, ओके। ये सब इस फैमिली के क्या होते हैं, सदस्य होते हैं। अदर देन दैट इफ यू टॉक अबाउट द थर्ड वन दैट इज ऑनोरा दैट मीन्स दिस इज द मेंबर, दिस इज अ स्पेशल मेल वाइल्ड एग लेइंग एनिमल एंड देयर बॉडी इज ऑल्सो डिवाइडेड इंटू हेड ट्रंक एंड स्कल्स, ओके। अदर देन दैट हु इज द मेंबर ऑफ हाइला, हाइला इज द एग्जाम्पल ऑफ दिस क्लास, दे आर चेंज, दे शो द चेंजिंग इन कलर, राइनोस आर ऑल्सो द एग्जाम्पल ऑफ this family, what we talk about Onora, okay, this is the subphylum of this family.
Now we are talking about the third one, the third class, the fourth class is Reptilia. What we discuss? We discuss about Reptilia. Reptilia, that means creeping animal. Creeping animal. Okay, Reptilia, we talk about Reptilia. Reptilia means the creeping animal. Okay, that means वो क्या करते हैं? रेंग के चलते हैं. रेंग के चलने वाले जितने भी जानवर होते हैं उनको बोला जाता है क्रिपिंग एनिमल. बताया जा रहा कौन कौन रेंग के चलता है. अगर हम बात करते हैं रेंग के चलने वाले, तो इसके अंदर लिजार्ट आ जाती है, क्रोकोडाइल आ जाता है, डायनासोरस आ जाते हैं, ठीक है, ये सारे. इसके अलावा कैमलियंस आ जाते हैं. ये सब जो होते हैं ये किसके अंदर आते हैं? रेंग के चलने वाले एनिमल्स में आते हैं. क्रिपिंग एनिमल होते हैं जिनको हम रेप्टाइल्स कहते हैं. सी, वी आर डिस्कसिंग अबाउट द रेप्टेलिया. अगर हम इनके बॉडी फॉर्म की बात करते हैं तो इनका जो बॉडी होता है वो शॉर्ट होता है और बॉर्डर और रॉन्ग नैरो देखने को मिलता है. सी, इनकी बॉडी में हेड, नेक, ट्रंक और टेल के अंदर डिवाइड रहती है. अपेंडिजेस पेयर में देखने को मिलते हैं. 5 डिजिटल बियरिंग हॉर्न क्लो देखने को मिलता है. स्किन जो होती है रफ और ड्राई होती है. क्रेटेनाइज्ड स्किन जो होती है वर्टिब्रेट के अंदर देखने को मिलती है. एंडोस्केलेटन जो होता है वो बोनी होता है. डाइजेस्टिव सिस्टम, माउथ जो होता है इनका काफ़ी बड़ा होता है और टीथ और दोनों जॉस के अंदर डिवाइड होता है. टंग भी इनके अंदर देखने को मिलती है. रेस्पिरेशन इनके अंदर ड्यू टू लंग्स देखने को मिलता है. गिल आर नॉट डेवलप्ड, इनके अंदर गिल्स जो होती हैं वो डेवलप्ड नहीं होती हैं. अदर देन दैट क्रैनियल नर्व जो होती है वो 12 पेयर में देखने को मिलती है. सेंस ऑर्गन, ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स इनके अंदर ईजिली देखने को मिलते हैं. एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होता है इनका मेटेनेफेरिक फॉर्म में देखने को मिलता है. वेस्ट मटेरियल रिमूव होता है इनसे यूरिक एसिड के फॉर्म में, ठीक है, जो लैंड पे रहते हैं. और जो एक्यूटिक एनिमल होते हैं वो यूरिया के फॉर्म में इसको देने का काम करते हैं, ठीक है. यूरिनरी ब्लडर जो होता है वो इनके अंदर प्रेजेंट होता है. रिप्रोडक्शन मेल गैमेट फीमेल गैमेट दोनों डेवलप्ड होते हैं और जनरली एग ले करके ये क्या करते हैं, अपना बेबीज को बर्थ करते हैं. मोस्टली इसके अंदर ओविपैरस होते हैं पर कुछ विविपैरस भी देखने को मिलते हैं. टेम्परेचर पॉलिकोथर्मिक होते हैं. पॉलिकोथर्मिक मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, जिनके बॉडी का टेम्परेचर अकॉर्डिंग टू एटमोसफियर क्या होता रहता है, चेंज होता रहता है. ऑरिजिन की अगर हम बात करते हैं तो ये जो होते हैं स्लेमेंडर लाइक टेरेस्ट्रियल एम्फीबियन होते हैं और स्पीशीज अप्रॉक्स 7,000 स्पीशीज लिविंग रेप्टाइल के देखने को मिलती है. मेसोजोइक एरा में इनको मेनली इनकी ग्रोथ देखी गई थी. एंशियंट रेप्टाइल के रूप में किसको माना जाता है? डायनासोरस को माना जाता है. फॉसिल जब पता चले तो इनको क्या बोला जाता है? कनेक्टिंग बोला जाता है. जोरासिक एरा और मेसोजोइक एरा के अंदर 2000 मिलियन ईयर पहले डायनासोर से इनका क्या हुआ है? ग्रोथ देखा गया है. जैसे कुछ डायनासोर जो थे वो लिजर्ट के जैसे से 25 मीटर लंबे हुआ करते थे, बट उनसे ही देखने को मिलता था. रीजन फॉर सक्सेशन ऑन लैंड, हॉर्न स्केल विद द चिक लो वाटर, इंटरनल फर्टिलाइजेशन एज अ गैमेट कैन नॉट सर्वाइव ऑन द लैंड, शेल अराउंड द एग चिक, फ्लूइड फील्ड अमीनो अराउंड द एम्ब्रियो प्रोवाइडिंग द एक्यूटिक एनवायरमेंट टू द डेवलपमेंट ऑन लैंड. अगर हम इनके क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो इनको दो क्लास में क्लासीफाई किया गया है. एक क्लास है एनपेसिडिया और एक है डाइपेसिडिया. एनपेसिडिया की बात करते तो स्कल जो होता है इनका कंप्लीट बोनी होता है, रूफ लाइक होता है और फॉसिल्स जो होते हैं वो इसके अंदर देखने को मिलते हैं. जनरली अगर हम इनकी बात करते तो इनके में आता है लिजार्ट. लिजार्ट लॉन्ग होती है, डिप्रेस्ड बॉडी होती है. आप लोगों ने सबने अपने घर में लिजार्ट देख रखी होगी. जनरली वॉल लिजार्ट कहा जाता है. इसके अलावा कैमलियन, कैमलियन भी आप लोगों ने सबने अपने घर के आसपास देखा होगा. ट्रीज और इसके ऊपर रहते हैं. ये इंसेक्टिवोरस एनिमल होते हैं जिनकी टंग काफ़ी बड़ी होती है, जो टंग कैचर होते हैं. लिजार्ड भी टंग कैचर होती है. कैमलियन जो होते हैं 40 सेंटीमीटर लंबे होते हैं. ग्रीनिश
टू ब्लैक कलर में देखने को मिलते हैं। और इसके अलावा जितनी भी ड्रेको और जितनी भी रिजार्ट होती हैं वो सब क्या होती हैं, रेप्टाइल फैमिली के अंदर आती हैं। सी द मेंबर ऑफ रेप्टाइल फैमिली, डिफरेंट टाइप ऑफ लिजार्ट आर सॉ इन द डायग्राम, दिस टाइप ऑफ एनिमल आर इंक्लूडेड इन टू रेप्टाइल फैमिली। जनरली अगर हम बात करते हैं तो स्नैक्स जो होते हैं वो भी कौन सी फैमिली के अंदर आते हैं, रेप्टाइल फैमिली के अंदर ही आते हैं। नागा नागा, कोबरा, पाइथन है ना, ये सब इसके मेंबर होते हैं। जनरली आप लोगों ने सबने अपने डेली लाइफ में देखे होंगे लिजार्ट, ये सारे रिजार्ट भी इसी फैमिली के क्या होते हैं, सदस्य होते हैं, दैट मीन मेंबर्स होते हैं। क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल भी रेप्टाइल फैमिली में रहते हैं, ठीक है। क्रोकोडाइल और एलिगेटर्स, ओके, ये भी आपने देखे हैं। टर्टल आपने देखे हैं, है ना, ये सब क्या होते हैं, रेप्टाइल फैमिली के ही सदस्य या मेंबर्स होते हैं। हमारी नेक्स्ट फिफ्थ क्लास है द बर्ड, ओके, जिनको हम बोलते हैं एप्स। अगर हम इनकी बात करते हैं तो बॉडी फॉर्म जो होता है इनका बोट शेप्ड होता है और स्ट्रीमलाइंड होता है। इनकी बॉडी हेड, नेक और ट्रंक, टेल में डिवाइड होती है। अपेंडिजेस की अगर हम बात करते हैं तो पेयर में देखने को मिलते हैं लिम्स, और ओनली इनके अंदर थ्री डिजिट्स जो होते हैं वो देखने को मिलते हैं हैंड के अंदर, और फोर डिजिट्स देखने को मिलते हैं लेग के अंदर। इनकी स्किन काफ़ी थिनी और ड्राई होती है, और एंडोस्केलेटन की अगर हम बात करते हैं तो काफ़ी बोनी देखने को मिलती है। डाइजेस्टिव सिस्टम, माउथ और वाइट गैप जो होते हैं वो देखने को मिलते हैं, और साथ साथ में रेस्पिरेटरी सिस्टम जो होता है वो कहाँ से देखने को मिलता है, लंग्स के थ्रू इनके अंदर रेस्पिरेशन देखने को मिलता है। और इनकी बोन्स जो होती है काफ़ी लाइट वेटेड होती है जिसके कारण ये आसानी से उड़ पाते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम जो होता है, फोर चैम्बर्ड हार्ट इनके अंदर देखने को मिलता है, दैट मीन्स दो ऑरेकल और दो वेंट्रिकल। नर्व सिस्टम की अगर हम बात करते हैं तो पेयर, क्रैनियल नर्व पेयर में देखने को मिलती है। सेंस ऑर्गन, ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर इजिली देखने को मिलते हैं। एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होता है वो भी हमको इसका देखने को मिलता है। टेम्परेचर जनरली ये होमोथर्मिक होते हैं, रेगुलेट करते हैं, और हाई टेम्परेचर होता है 100 फ़ारेनहाइट तक। नेचुरल हिस्ट्री अगर हम बात करते हैं तो ऑल ओवर द वर्ल्ड देखने को मिलते हैं, और सी लेवल से अराउंड 400 मीटर की ऊंचाई पे ऑन माउंट एवरेस्ट ये देखने को मिलते हैं। जोरासिक पीरियड में ही डायनासोर के उससे ही इनका क्या हुआ था, ओरिजिन देखने को मिलता है। अप्रॉक्स 8600 स्पीशीज बर्ड की अर्थ पे देखने को मिलती है। मेनली जो होती है हमिंग बर्ड जो होते हैं, अमेरिका आर द स्मॉलेस्ट एंड द ऑस्ट्रिच ऑफ अफ्रीका एंड अरबिया आर द लार्जेस्ट बर्ड, ओके। हमिंग बर्ड के बारे में भी आपने सुन रखा है, वो स्मॉलेस्ट बर्ड है जो अमेरिका में पाया जाता है, और ऑस्ट्रिच जो होता है वो सबसे लार्जेस्ट बर्ड होता है जो अफ्रीका और अरेबिक एरियाज के अंदर देखने को मिलता है। जनरली इनको भी दो सब क्लासेस में डिवाइड कर रखा है, आर्ची ओरेंथीस और नियो ओरेंथीस के अंदर इनको डिवाइड कर रखा है। फर्स्ट क्लास जो है आर्ची ओरेंथीस, इसके अंदर प्रिमिटिव एक्सट्रीम बर्ड जो होते हैं वो रखे जाते हैं, और साथ साथ में ये जो होते हैं होमोडर्न टीथ वाले होते हैं और जॉ इनके अंदर देखने को मिलती है। अदर देन दैट अगला जो होता है इसके अंदर लिजार्ड बर्ड, और 150 मिलियन ईयर पहले जोरासिक पीरियड में आर्कियोप्टेरिक से इनका क्या था, ओरिजिन देखने को मिला था। नियो ओरेंथीस जो होते हैं इसके अंदर जितने भी बर्ड होते हैं जिनके अंदर टीथ देखने को नहीं मिलती, शॉर्ट टेल देखने को मिलती है, और अनआर्म्ड फिंगर जिनके अंदर देखने को मिलते हैं, जैसे ऑस्ट्रिच, पीजन, काइट्स, फाउल है ना, पीफाउल एक्सेट्रा, डक्स एक्सेट्रा, ये सब क्या होते हैं इस कैटेगरी के अंदर आते हैं। सी है ना, आर्कियोप्टेरिक्स, ऑस्ट्रिच, पीजन, पिकॉक, मेल एंड फीमेल कुकू, पेंगुइन, ये सारे जो होते हैं इस कैटेगरी के अंदर आते हैं। लास्ट जो कैटेगरी है वो है हमारी मैमेलियन, सॉरी लास्ट जो क्लास है वो हमारी मैमेलियन क्लास है। अगर हम मैमेलियन क्लास की बात करते हैं तो हेयर और सबसे डेवलप्ड मिल्क सिक्रीटरी होते हैं, मेमरी ग्लैंड इनके अंदर प्रेजेंट होती है। अगर इनके जनरल कैरेक्टर की बात करते हैं तो इनकी बॉडी जो होती है हेड, नेक, ट्रंक और टेल के अंदर देखने को मिलती है।
स्किन जो होती है ग्लैंडुलर होती है, मोस्टली कवर्ड होती है, बहुत सारी डिफरेंट टाइप ऑफ ग्लैंड्स इसके अंदर देखने को मिलती है, जैसे स्वेट ग्लैंड, सीबेशियस ग्लैंड, ओके, वैक्स ग्लैंड, मिल्क ग्लैंड, मेमरी ग्लैंड एक्सेट्रा, ये सारी ग्लैंड्स इसके अंदर देखने को मिलती है। एंडोस्केलेटन इनका बोनी होता है। स्कल जो होती है डाइकोटिलीडिक टाइप की होती है। डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होता है। अपर लॉ और लोअर जॉ से इसके अलावा सलाइवरी ग्लैंड देखने को मिलती है। डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर डाइजेस्टिव जूस देखने को मिलते हैं। रेस्पिरेशन जो होता है ऑलवेज लंग्स के थ्रू देखने को मिलता है। और सर्कुलेशन फोर चैम्बर हार्ट से देखने को मिलता है, दैट इज टू ऑरिकल एंड टू वेंट्रिकल। इफ वी टॉक अबाउट द सर्कुलेटरी सिस्टम, दैट मीन्स द ब्लड ऑक्सीनेटेड ब्लड और डीऑक्सीनेटेड ब्लड में ये क्या होते हैं, डिफ्रेंशिएट होते हैं। नर्व सिस्टम कम्प्लीटली डेवलप्ड होता है। 12 लेयर ऑफ क्रैनियल नर्व सेल देखने को मिलती है। सेंस ऑर्गन के अंदर बहुत सारे अलग अलग ईयर में, आईज में, सब जगह देखने को मिलते हैं। एक्सक्रीशन जनरली किडनी के थ्रू देखने को मिलता है। रिप्रोडक्शन की अगर बात करते हैं तो मेल और फीमेल दोनों के अंदर अलग अलग रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखने को मिलते हैं। होमोथर्मिक, दैट मीन्स इनका बॉडी का टेम्परेचर ऑलवेज कैसा होता है, एक जैसा ही बना हुआ रहता है। ऑरिजिन की अगर हम बात करते हैं तो मैमल्स जो होते हैं उनका डेवलपमेंट क्या रेप्टाइल से सम 220 मिलियन ईयर एगो देखने को, मतलब टेरेसिक पीरियड में देखने को मिला था बिफोर द फर्स्ट बर्ड। अप्रॉक्स 4500 स्पीशीज लिविंग मैमल्स की देखने को मिलती है। क्लासिफिकेशन की अगर बात करते हैं तो प्रोथोथेरिया और थेरिया दो पार्ट में इसको क्या कर रखा है, डिवाइड कर रखा है। ओके, प्रोथोथेरिया दैट में प्रिमिटिव एग लेइंग ओविपेरस मैमल जो कैसे होते हैं, कंप्लीट जो होते हैं डेवलप्ड होते हैं, बट ऑस्ट्रेलिया और एडवांटेज आइसलैंड इन जगहों पे मेनली देखने को मिलते हैं। ठीक है, कौन आते हैं इनके अंदर, डग बिल प्लेट्यूज और ये सब इसके अंदर आते हैं। कंगारू इसके अंदर आते हैं, ठीक है, जो जनरली कैसे होते हैं, ओविपेरस एनिमल वाले होते हैं। नाउ अदर देन दिस रहनियस मैंकी दे आर ऑल्सो इंक्लूडिंग इन दिस। ठीक है, अगर हम इसके बाद अगर चिंपांजी, पेंगविन्स, बर्ड्स, सॉरी पेंगविन्स तो उसके अंदर आते हैं, रेटस रेटस, ठीक है, ये सारे जो होते हैं ये इसके अंदर आते हैं। इनको अलग अलग ऑर्डर्स के अंदर इनकी फीडिंग हैबिट और इनके बेसिस पे डिवाइड कर रखा है, जैसे कार्निवोरस ऑर्डर तो इसके अंदर लॉयंस, टाइगर्स, एलिफेंट ये सब आ जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा राइनोसोरस ये जो होते हैं ये इसके अंदर आ जाएंगे। ऐसे अलग अलग क्लास में इनको क्लासीफाई कर रखा है, जिराफ्स और ये सब। और इस तरीके से हमारा मेमेलिया जो क्लास है वो भी क्या होता है, फिनिश होता है। सी द चार्ट, राइट डाउन दिस चार्ट इन योर कॉपी, दिस इज द डिफरेंट बिटवीन टेरिडो क्लासिफिकेशन, दैट मीन्स एम्फीबियन, रेप्टाइल्स, एप्सो, मैमल्स, इनको चारों क्लासेस को डिफ्रेंशिएट कर रखा है कि चारों एक दूसरे से कैसे अलग है। सो राइट डाउन दिस इन योर कॉपी। ओके, सो टुडे योर फोर्थ चैप्टर, दैट इज चैप्टर नंबर 4, दैट इज एनिमल किंगडम इज फिनिश्ड। नाउ इन नेक्स्ट लेक्चर वी आर डिस्कसिंग अबाउट द सेकेंड यूनिट, आवर सेकेंड यूनिट दैट इज द स्ट्रक्चर एंड ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल एंड प्लांट। आवर सेकेंड यूनिट स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल एंड प्लांट, और उसके अंदर हमारा जो बुक का फिफ्थ चैप्टर जो होता है वो आता है मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट, हम उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट चैप्टर में, हमारा नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में हम नेक्स्ट चैप्टर दैट इज मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट के बारे में हम डिस्कस करने वाले। टिल देन आप लोग इस चैप्टर के नोट्स बनाएं और कुछ डाउट होते हैं तो पूछें। सो टेक केयर, हैव अ नाइस डे स्टूडेंट्स।